हाँ, जय सांवरिया सेठ की, जय देव दरबार की। आज फिर कदोरिया की पावन तरह से पधारे हो हमारे मित्र मनराज जी दीवाना। इसको प्रेम से मैं मनराज दीवाना आज इनका नाम हो गया है। और इन्होंने ले लिया वीवो का F31 प्रो। जब से सबसे ट्रेंडिंग वाला पैसा भी मारो तो वही कैमरा चाहो, 4-5 कैमरा ना चाहो और गोल्ड कैमरा होना चाहो तो वही मोबाइल दे दियो। ताकि भी छाओ को मोबाइल तो पधारो दे मोबाइल का चढ़ा पे। फाइनेंस में चाहे फाइनेंस में हो जाए, कैश में चाहे कैश में हो जाए। और बहुत ही शानदार शानदार ऑफर चल रहा है बाहर गर्मी का सीजन का। टीवी, फ्रिज, कूलर, एसी, वॉशिंग मशीन सब में। तो जो भी आइटम चाहो पधारो देव मोबाइल। मनराज जी खेल लगी मोबाइल बढ़िया लगे, बढ़िया मोबाइल की केवा मांग 10 का तभी आओ दो मोबाइल सभी आओ और ले मोबाइल। बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद मनराज जी आपका। दे मोबाइल पर आओ। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद।